भगवान श्री वरुण देवता सन्निकटे सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमो नमः। प्रणाम कर लिए कलश को, सभी देवताओं को। इसके बाद त्रिपदी है जो आपके सामने कुंड की 3 पर्दी हैं। ये तो तीनों गुणों को दर्शाती हैं, रजोगुण, तमोगुण और सतोगुण। अच्छा, सबसे ऊपर पर्दी कौन सी है? श्वेत। तो अगर आपको ऊपर उठना है, सबसे आगे रहना है, तो आपको सात्विक होना पड़ेगा, सतोगुणी होना पड़ेगा। और दूसरा कौन है? रजोगुण। जो लाल पर्दी है ये रजोगुण का प्रतीक है, और जो काली पर्दी है ये तमोगुण का प्रतीक है। तो तीनों गुण हम सबके भीतर विद्यमान हैं, और इन तीनों पर्दियों में तीनों देवताओं का वास है। भगवान ब्रह्मदेव, भगवान श्रीमन नारायण प्रभु और भगवान श्याम सदाशिव। तो तीनों का स्वरूप समझ करके त्रिपर्दी का पूजन कर दीजिए, जल का छींटा लगा दीजिए, और सभी ब्राह्मण देवता उसी क्रम से एक तंत्रे नमस फूल चावल छुआ करके, कलावा रखवा करके और मिश्री के दाने भोग लगा दीजिए, और दक्षिणा चढ़ा करके प्रणाम कीजिए। दक्षिणा चढ़ा दीजिए कुंड के पर्दी पर ब्रह्मा विष्णु महेश के लिए। भगवान ब्रह्मा आपके वंश कुटुंब का विस्तृत करें, और भगवान नारायण पालन करें। भगवान शिव संहारक देवता आपके दुष्कृतों को संहार करें, आपकी जीवन की रक्षा करें। तीनों देवताओं को हाथ जोड़ करके आप प्रणाम करें। ओम जनेन जगन्नामाय जन्त देवा ताने धर्मान् प्रथमान्य शान्याते हनाकं महिमानः सचन्दधरा भूरवे साध्याः शान्तिदेवः वेदाधिपते ब्रह्मणे नमः। भगवान जगत के नियंता, जगदीश्वर, जगत के पालनहार भगवान श्री नारायण को प्रणाम करेंगे। और ये पूजा भी नारायण को ही समर्पण है। ऐसा कहा गया है कि जितने भी हम देवी देवता हैं उन सबका पूजन